इधर कर लेंगे, इधर कोई नहीं आएगा, आजा। अरे चलना यार, क्या नहीं, इधर कर लेंगे तो कोई नहीं आएगा, आजा, खाली है ये। ए रहा नहीं जाता। चैंपी समझना। अरे क्या यार, इधर में कर लेते हैं एक स्मूश, जल्दी कर, फिर तू बोलते 7 बजे से पहले तो घर जाना है, आजा। हाँ एक स्मूश कर लेंगे, आजा जल्दी से। देख ऐसे खड़े हो तीनों। अंकल जी 2 ही तो है हम। समझ रहे हो? अच्छा सुन, एक गुड न्यूज़ है तेरे लिए। क्या? बाबू मान गया अपने रिश्ते खातर। सच्ची? मुच्ची, इसीलिए बाबू ने तुम्हें कल चाय पे बुलाया। अरे वाह, ये तो सच्ची में गुड न्यूज है। और के कल सुने टाइम था जी, तू लेट ना हुई, ठीक है? ठीक है। नेक्स्ट डे। नमस्ते अंकल। नमस्ते नमस्ते। अरे आओ बेटा, बैठो बैठो। और बेटा घर परिवार सब राजी? हाँ अंकल, सब बढ़िया। बेटा ये बताओ, तुम एक दूसरे के कितने दिन जानते हो? अंकल ये 6 महीने। बड़े हाई ड्राइवर हो बेटा तुम। क्या अंकल? अरे कुछ नहीं बेटा। बेटा एक बात ना दिल से, ये हरामजादा हमें पसंद नहीं है, तो तुम्हें पसंद कैसे आया? गजब बेइज्जती है। मतलब गलती हो जाती है अगर ये पसंद नहीं आते तो। अच्छा। अरे बेटा मैं बहुत देर से एक बात सोच रहा हूँ, तुम इतनी सुंदर हो, तुम्हारी माँ कितनी सुंदर होगी। खोटा बात बंद, होना है तो बात बंद। चल गई, नहीं गया।